मुझे कोई परवाह नहीं आप मुझे पसंद करते हैं या नहीं करते हैं, बस मुझे जीतते रहने से मतलब है। चारों तरफ धोखेबाजी है, सारे नियम खोखले हैं। तो आपका स्वागत है इस छल कपट के दौर में। अब कुछ भी सही या गलत नहीं है आज के इस युग में।